ऑफर्स मिल रहे हैं मैम। जेनेट 2028 बैच जो पहले 17,999 का था, अब मिल रहा है 17,499 में। और मैम जेनेट प्रो 2028 बैच जो 24,999 का था, वो मिल रहा है 23,999। एंड मैम इससे भी बड़ा डिस्काउंट आ गया है जेनेट इन्फिनिटी प्रो 2028 बैच पर, जहां पर ओरिजिनली द प्राइस वाज 27,999 एंड इज नाउ अवेलेबल एट 26,999 ओनली। तो आप भी चीयर्स करिए एंड इन ऑफर्स को अवेल करिए।